अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा चैनल जिसका नाम है टेक्निकल AQ। दोस्तों आज हम आपके लिए एक वायरलेस कीबोर्ड और माउस की अनबॉक्सिंग और रिव्यू लेके आए हैं। तो इसके बारे में बात करते हैं कि ये इसकी कितनी रेंज है और किस तरह काम करता है, और इसके बारे में और इसकी प्राइस के बारे में बात करते हैं। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और पहले इसके बॉक्स में देखते हैं कि इसके बॉक्स में हमें क्या कुछ मेंशन किया हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये वायरलेस 2.4 गीगाहर्ट्ज़ इसकी फ्रीक्वेंसी है जिसको सपोर्ट करता है। और अगर यहाँ पर देखें तो ये लिखा हुआ है स्टार क्वालिटी, और ये ऑपरेटिंग सिस्टम जो जो जिनको सपोर्ट करता है वो ऑपरेटिंग सिस्टम लिखे गए हैं, जैसे कि विंडोज़ विस्टा XP7 2000, और इन सब को ये सपोर्ट करता है। विंडोज 10 सबको सपोर्ट करता है, हर विंडो में ये इसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पे ये आप देख सकते हैं इस तरह का हमारा कीबोर्ड है और इस तरह का ये माउस है, और ये इसका सेंसर है जो हम अपने लैपटॉप या PC में लगाते हैं और तब ये काम करता है। और इसके अलावा अगर देखें यहाँ लिखा हुआ है एडवांस वायरलेस, और ये इन्होंने कुछ अपना लिखा हुआ है टैगलाइन वगैरह, और ये इन्होंने इसका मॉडल लिखा हुआ है HK3800। और यहाँ पर भी इन्होंने ये 2.4 गीगाहर्ट्ज़ जो वायरलेस फ्रीक्वेंसी है उसको मेंशन किया हुआ है। तो चलिए इसके फ्रंट साइड पे देखते हैं क्या लिखा हुआ है। फ्रंट साइड पे भी आप देख सकते हैं ये इसका मॉडल नंबर लिखा हुआ है और इसकी फ्रीक्वेंसी लिखी गई है। और अगर यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे इन्होंने इसकी रेंज लिखी हुई है जो कि 10 मीटर्स लिखी हुई है। और अगर इसको हम फुट में देखें तो ये 30 फुट तक बनती है। और ये वाकई ये इतनी इसकी रेंज है, मैं इसको यूज़ कर चुका हूँ पहले भी, और ये वाकई इतने इसकी रेंज है 10 मीटर तक इजीली ये काम करता है इसका वायरलेस कीबोर्ड और इसका माउस। और इसकी बैटरी लाइफ 12 महीने लिखी हुई है जो कि इतनी होती तो नहीं है, तकरीबन आपके 4 5 या 6 महीने तक आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके बाद इन्होंने ये कुछ और 10 DP को फीचर वगैरह लिखा हुआ है। और इसके अलावा इन्होंने अगर यहाँ पर आप देखें तो ये लिखा हुआ है डेस्कटॉप वायरलेस ऑप्टिकल कम्बिनेशन। इन्होंने कुछ इसके फीचर्स वगैरह उनको मज़ीद बयान किया हुआ है कि किस तरह लॉन्ग बैटरी लाइफ है और वायरलेस रिसीविंग डिस्टेंस 10 मीटर, जो कि वाकई है, जो मैं यूज़ कर चुका हूँ और इसका इतना करता है, इसकी रेंज है। अगर इसकी दूसरी साइड पे देखें यहाँ पे तो यहाँ पर भी इन्होंने इसका मॉडल नंबर और फ्रीक्वेंसी लिखी हुई है। आप देख सकते हैं HK3800 ये मॉडल नंबर है। यहाँ पर भी वही लिखा हुआ है और यहाँ पे भी इन्होंने वही चीज़ें लिखी हैं जो हमने फ्रंट पे देखी थी। और इसके अलावा यहाँ पर भी सेम मॉडल नंबर है। अच्छा, इसके अलावा अगर हम इसकी बैक साइड पे देखें तो ये आप देख सकते हैं इन्होंने लिखा हुआ है वायरलेस 2.4 गीगाहर्ट्ज़, और इसके अलावा इन्होंने यहाँ पे ये वही लिखा हुआ है कि ये किस किस को सपोर्ट करता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इस तरह का हमारा कीबोर्ड है और इसके ऊपर बटन्स भी हैं जो वाकई काम करते भी हैं। और इसके अलावा अगर यहाँ पर देखें तो ये इन्होंने इसका मॉडल नंबर वही अगेन, और ये इसके फीचर्स को इन्होंने मज़ीद बताया हुआ है। 2.4 गीगाहर्ट्ज़ की जो फ्रीक्वेंसी है ये उस पर वर्क करता है, जो कि अच्छा है, फास्ट है, इशू नहीं करता। और ये इन्होंने इसके माउस का पिक्चर बनाई है और लिखा हुआ है अप टू 6 मंथ बैटरी लाइफ। तकरीबन इतनी लाइफ हो जाती है 4 5 to 6 मंथ, इतनी इसकी है बैटरी लाइफ। और इसके अलावा HD स्क्रीन, ये इन्होंने कुछ बटन्स के बारे में लिखा हुआ है। और ये माउस के ऊपर पॉइंटिंग व्हील वगैरह जो है बटन उनके बारे में बताया हुआ है। और यहाँ पर इन्होंने ये मेड इन चाइना का प्रोडक्ट है, लेकिन बहुत अच्छा प्रोडक्ट है और काफ़ी अच्छा काम करता है और स्पीड के लिहाज से भी अच्छा है। और इसकी जो मॉडल नंबर है ये प्रोडक्ट है, इसकी लाइफ भी अच्छी है। तो चलिए अब इसको हम ओपन करते हैं और देखते हैं हमारा माउस और कीबोर्ड किस तरह का है और सारा कुछ इसके बारे में देखते हैं। तो इसकी हम अनबॉक्सिंग करते हैं। ये लीजिए, ये इसकी अनबॉक्सिंग हमने की है। तो ये आप देख सकते हैं इस साइड पे हमें इसका माउस दिया गया है। ये आप देख सकते हैं जी, ये माउस है
जो कि काफ़ी अच्छी शेप में है। और ये इसके ग्रिप्स वगैरह भी काफ़ी अच्छी इन्होंने बनाए हुए हैं कि आप इजीली इसको पकड़ के यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी ये ग्रिप मतलब कर सकते हैं आप, इजीली आप उसको यूज़ कर सकते हैं और काफ़ी देर तक इजीली यूज़ करने में कोई किसी तरह का आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। यहाँ भी इन्होंने लिखा हुआ है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ वायरलेस ऑप्टिकल। और ये इन्होंने एक इसका व्हील दिया हुआ है जिससे आप ऊपर नीचे कर सकते हैं फाइल्स वगैरह को। और ये इन्होंने एक बटन दिया हुआ है जो कि स्पीड के लिए होता है कि आपको इसमें 3 तरह की स्पीड मिलती है कि आप जो आपका पॉइंटर है आप उसकी स्पीड कितनी चाहते हैं, स्लो या मीडियम या फास्ट। तो ये इसलिए इसका बटन दिया गया है। और ये इसका पॉइंटिंग व्हील और ये जो बटन है, बटन भी बहुत सॉफ्ट है, बहुत ज़्यादा कोई हार्ड नहीं है कि आपको यूज़ करने में प्रॉब्लम हो। और इसके अलावा ये इसका ये देख सकते हैं लेज़र। और यहाँ पे इसके बैटरीज हैं जिसमें 2 बैटरियाँ डलती हैं, छोटी वाली रिमोट में जो सेल डलते हैं वो वाले इसमें 2 सेल डलते हैं। और इसके अलावा ये इसका सेंसर है, ये भी आपको दिखाते हैं निकाल के। ये इसका सेंसर है दो, जो कि हमें अपने लैपटॉप या पीसी में हम जिसको लगा के यूज़ करते हैं, ये इसका बेसिकली इतना सेंसर होता है। और ये इसको इसके बारे में आपको एक और बात बता दूं कि ये जो सेंसर है ये ब्लूटूथ नहीं है, बल्कि ये इसके साथ ही इसका एक सेंसर है, इसकी फ्रीक्वेंसी को सपोर्ट करता है। तो बेसिकली ये सेंसर ही सब कुछ है। अगर ये सेंसर आपने बहुत संभाल के रखना है इसको, अगर ये सेंसर गुम गया तो तब ये इसका कीबोर्ड और माउस काम नहीं करेगा। तो ये मिलना भी बहुत मुश्किल है, मार्केट से बहुत मुश्किल से मिलेगा। इसलिए आपने इसकी केयर करनी है, इसको संभाल के रखना है ताकि ये गुमे ना। अगर ये गुमा तो ये आपका कीबोर्ड और माउस ये किसी काम का नहीं रहेगा। तो इसके बगैर आप यूज़ नहीं कर सकते और ये इजीली नहीं मिलता मार्केट से, बहुत मुश्किल से मिल सकता है और बहुत ज़्यादा मुश्किल से। इसलिए आपने इसकी केयर करनी है और इसको हमेशा संभाल के रखना है। ये इसको इसी जगह पे आप इसको केयर करके रख सकते हैं ताकि ये महफूज रहे यहाँ पे। तो ये आपने देख लिया, इस तरह का इसका माउस है, बहुत ही अच्छा है। ग्रिप ये आप इस्तेमाल करेंगे आपको पता चलेगा, फास्ट है काफ़ी और बहुत अच्छा माउस है, काफ़ी देर के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर इसके आप कीबोर्ड को देखते हैं तो ये जिसका कीबोर्ड है ये आप देख सकते हैं कीबोर्ड, इसमें काफ़ी बटन्स, अगर इनके ऊपर के बटन्स की बात करें तो ये देखें, ये इसमें है कोई भी म्यूज़िक प्ले और पॉज करने के लिए और ये म्यूट करने के लिए। और इसके अलावा ये इसके वॉल्यूम्स बटन इधर ही दे दिए गए हैं, बजाय आप अपने कंप्यूटर में कुछ करें लैपटॉप में तो आप इधर से ही कर सकते हैं। और ये होम बटन और ये मैसेजेस का और ये अपने पीसी को या लैपटॉप को टर्न ऑफ करने शट डाउन करने के लिए ये कैलकुलेटर, डायरेक्ट आप यहाँ से प्रेस करेंगे तो कैलकुलेटर आपका ओपन हो जाएगा। और ये कुछ बटन इन्होंने ब्लू कलर में दिए हुए हैं जो कि बहुत अच्छे लग रहे हैं और कीबोर्ड भी देखने में बहुत अच्छा लग रहा है, क्वालिटी भी इसकी अच्छी है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इसका नम लॉक और ये इसकी लाइट्स हैं, नम लॉक और कैप्स लॉक इसमें सेल मैंने इंसर्ट कर दिए हैं, इसलिए ये लाइट चल रही है। और इसके अलावा ये इसके नम कीपैड वगैरह और नम बटन्स। और इसके अलावा ये देख सकते हैं आप काफ़ी अच्छा स्पेस भी, काफ़ी बहुत इसके बटन्स काफ़ी सॉफ्ट हैं, ये भी बहुत सॉफ्ट है और काफ़ी अच्छी क्वालिटी इसकी लग रही है। इसके अलावा साइड पे अगर देखें तो कुछ भी नहीं है। अगर इसकी बैक साइड पे देखें तो ये आप देख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप इसको यहाँ से इसके ये भी हैं, आप इनकी हाइट को भी एडजस्ट कर सकते हैं। ये दोनों खोल के आप थोड़ा कीबोर्ड को आप हाइट भी आगे से ऊपर कर सकते हैं ताकि ईजिली आप इसको यूज़ कर सकें। तो यहाँ पे इसके बैटरीज हैं, यहाँ पे 2 सेल डलते हैं और ये आपको दिखा देता हूँ। ये आप देख सकते हैं कि इसमें AAA के 2 सेल डलेंगे, इस कीबोर्ड में AAA के 2 सेल 2 बैटरीज में इंसर्ट होंगी और उसके बाद ये अपना वर्क करेगा। तो ये आपको, और इसके अलावा अगर माउस की बात करें तो माउस में भी AAA के 2 ही सेल डालेंगे, जो कि छोटे रिमोट वाले सेल होते हैं वही इसमें यूज़ होंगे। और यहाँ पे इन्होंने कुछ मेंशन किया हुआ है वार्निंग वगैरह। तो बेसिकली काफ़ी अच्छा ये है कीबोर्ड भी और उसका माउस भी, और काफ़ी अच्छा ये वर्क करते हैं और क्वालिटी वाइज भी काफ़ी अच्छा है।
और एक चीज़ शायद आपने नोट की हो कि आप ये जैसे कीबोर्ड है और ये कीबोर्ड में बटन देख सकते हैं और बैक साइड पे देख सकते हैं और ये माउस देख सकते हैं। माउस में ये बटन तो इसकी स्पीड का है, इसमें कोई इसको ऑन ऑफ करने का बटन नहीं है ना इसमें। तो इसका मतलब ये है कि ये ऑटोमेटिक है। अगर जब आप इसको इसके सेंसर को प्लग करेंगे अपने लैपटॉप या कंप्यूटर के साथ, पीसी के साथ, तो ये ऑटोमेटिक जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो चल पड़ेगा ऑटोमेटिक, और ऑटोमेटिक ही ये ऑफ हो जाएगा। इसको अलग से माउस को ऑन ऑफ करने की ज़रूरत नहीं है और इसके अलावा कीबोर्ड को भी ऑन ऑफ करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही आप इसको प्लग करेंगे, ये प्लग एंड प्ले है, जैसे आप लगाएंगे ऑटोमेटिक ऑन ऑफ हो जाएगा। इसका कोई बटन नहीं दिया गया। जैसे हम देखते थे पहले कीबोर्ड, वायरलेस कीबोर्ड और माउस में बाकायदा हमें कीबोर्ड को और माउस को ऑन करना पड़ता था, लेकिन इसमें ऐसा कोई सीन नहीं है। आप इसको जैसे ही लगाएंगे तो ये ऑन हो जाएगा और जैसे ही आप करेंगे तो ऑफ हो जाएगा, ऑटोमेटिक है इसका। तो ये काफ़ी अच्छा इसका है कीबोर्ड और माउस। तो अगर फाइनली इसकी प्राइस की बात की जाए तो इसकी जो प्राइस है मेरे सिटी से जहाँ से मुझे ये मिला है 1500 का, 1500 का ये मुझे मिला है वायरलेस कीबोर्ड और माउस, और जो कि काफ़ी अच्छी इसकी क्वालिटी है और यूज़ में भी मैं पहले भी यूज़ करता रहा हूँ और ये मैंने अलग से एक पीस लिया, तो बहुत अच्छा ये क्वालिटी इसकी है और काफ़ी देर तक चलता है। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी वायरलेस कीबोर्ड और वायरलेस माउस की अनबॉक्सिंग और इसका रिव्यू। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो हमारी इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं। तो इंशाल्लाह मिलते हैं किसी और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।